जंगल के किनारे छोटी सी चींटी परिवार में रहने वाली एक मेहनती चींटी का परिचय। अचानक बारिश होती है और एक बड़ा बीज गिरता है। बीज बहुत भारी है। चींटी उसे अकेले इधर उधर घिसटाती है। निरंतर प्रयास के बाद बीज को पता तक पहुंचा देती है। कहानी का संवेगपूर्ण टर्निंग पॉइंट। परिवार की चींटियों को यह बीज उपलब्ध हो जाता है। खुशी का एहसास फैलता है। सब मिलकर जश्न मनाते हैं। टीम वर्क और धैर्य की जीत होती है।